क्या आपको पता है, दो अलग अलग जानवरों को मिलाकर नया जीव बनाया जाए तो वो कैसा दिखेगा? चलिए देखते हैं। नंबर 1, हाइना और बिच्छू को मिलाकर नया जीव बनाया जाए तो इतना खतरनाक जीव बनेगा। नंबर 2, हिप्पो और मगरमच्छ को मिलाकर जीव बनाया जाए तो इतना भयानक जीव बनेगा। नंबर 3, डॉल्फिन और ईगल को मिलाकर नया जीव बनाया जाए तो इतना खतरनाक जीव बनेगा। नंबर 4, जेलीफिश और नेवला को मिलाकर नया जीव बनाया जाए तो इतना शक्तिशाली जीव बनेगा। उसे देखने के पहले अगर आप भी पैसों से ज्यादा अपनी माँ से प्यार करते हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, तो ऐसा भयानक जीव बनेगा।